दोस्तों मैं तो इस वीडियो को देखने के बाद हैरान रह गया क्योंकि देखिए दोस्तों इस बिल में से पता नहीं है कितनी खतरनाक चीज़ें बाहर निकल रही हैं, बार बार निकल रही हैं। तभी देखिए दोस्तों यहाँ पे एक मछुआरा पहुँचता है और ये इसे देखने के बाद इतना खुश हो जाता है और इसे पकड़ने लगता है। लेकिन दोस्तों इसको क्या हुआ, ये तो पकड़ ही नहीं पाया। लेकिन क्या दोस्तों सच में ये इसको पकड़ पाएगा? इसे देखने से पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ना प्यारे से भारत में रहते हैं तो आपके दिल में इन फौजियों के लिए कैसी जगह है, क्या चाहते हैं आप, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं, क्योंकि इन्होंने अपनी जान निछावर कर दी हमारी रक्षा के लिए। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और देखिए दोस्तों फिर क्या ये इस मछली को बड़ी आसानी से पकड़ लेता है दोस्तों।